अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये गाड़ी ये जीप 2017 का मॉडल है। ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। इसमें दिक्कत आ रही है, वो दिक्कत आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। वीडियो अच्छी लगे चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इसको पहले ऑटो स्कैन करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे इसमें कोड क्या आ रहा है। इसको ऑटो स्कैन नहीं हो रहा है, इसको हम बैक जाएंगे, इसको मैनुअल करेंगे। मैनुअल में जाएंगे, उसके बाद इसका मॉडल सेलेक्ट करेंगे। मॉडल ये 2017 का मॉडल है, यहाँ पे लिखा हुआ है 2017 सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद DF रैम में जाएंगे, डायग्नोस्टिक में जाएंगे, ऑटो स्कैन करेंगे, चेक करेंगे इसमें कोड क्या आ रहा है, फिर उस पर हम इसका काम करेंगे। इंजन में इसका देखिए एक फॉल्ट बता रहा है। ये गाड़ी में जो दिक्कत है वो दिक्कत है कि गाड़ी क्रैंक कर रही है, स्टार्ट नहीं हो रही है। रिपोर्ट देखेंगे, ये इसमें जो कोड बनना है P0344 का बनना है। केम सॉफ्ट पोस्टिंग सेंसर एडवांस बनना है। इसका हम केम सॉफ्ट चेक करेंगे सेंसर, जो कि ये लगा हुआ है ऊपर साइड पीछे। ये इसमें देख सकते हैं, इसमें ऑयल भरा हुआ है। और एक सेंसर ये बैंक 1 है, एक ये इधर लगा हुआ है, ये बैंक 2 है। ये इसका सेंसर पीछे लगा हुआ है। ये इसमें देख सकते हैं, इसमें ऑयल नहीं है। जो कोड बनना हुआ है इधर साइड का बनना था। ये हमने सेंसर इसका खोला है। इसकी ये जो स्क्रू पर ऊपर ये ओरिंग लगी हुई, ये ओरिंग ख़राब थी। इसमें ऑयल आ रहा था, इसलिए फिश में पूरा ऑयल भरा था। इसकी वजह से इसका कोड बनना था। गाड़ी क्रैंक कर रही थी, लेट स्टार्ट हो रही थी। इसको हमने ओरिंग चेंज कर दी, इसकी रिंग बदल के इसको जो है हम लगाएंगे और गाड़ी स्टार्ट करके चेक करेंगे। कोड क्लियर करेंगे उससे पहले। सेंसर हमने इसका लगा दिया है। अब इसका जो है स्विच ऑन करके इसका कोड क्लियर करेंगे, गाड़ी स्टार्ट करेंगे। पहले इसको स्कैन करके इसका कोड क्लियर करेंगे। कोड क्लियर करने के बाद गाड़ी स्टार्ट करके चेक करेंगे। ये इसका कोड है। बैक जाएंगे, जीप सेलेक्ट करेंगे, मैनुअल करेंगे। – 2017 का मॉडल है। DF रैम में जाएंगे, उसके बाद जो है इसको ऑटो स्कैन करके चेक करेंगे। एक फॉल्ट ये आ रहा है, वो सेंसर का आ रहा है, इसको क्लियर करेंगे। उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करके चेक करेंगे गाड़ी स्टार्ट हो रही कि नहीं। उसमें फिश में उसका ऑयल भरा हुआ था, जिसके कारण गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। उसको क्लीन करके हमने लगाया है, कोड क्लियर किया, गाड़ी स्टार्ट करेंगे। गाड़ी स्टार्ट हो गई है। इसका जो दिक्कत थी वो फिश में दिक्कत थी, फिश में ऑयल भरा था, इसकी वजह से स्टार्ट नहीं होती। वीडियो अच्छी लगे चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें।